नाव धारा के यूपीएसआई वालों के पास सवाल ही ना, बस यही सवाल को पूछते रहे मैं बस, और ना उनके पास कुछ भी। ए बोट गोज 413 किलोमीटर अप स्ट्रीम इन 59 आवर्स एंड ए डिस्टेंस ऑफ 621 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम इन 69 आवर्स। फाइंड द स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर। नाव की शांत जल में चाल निकालनी है, ठीक है भाई। तो एक नाव 413 किलोमीटर जाती है अपस्ट्रीम 59 घंटे में, तो अपस्ट्रीम की स्पीड कितनी आएगी 413/59। कितनी बार चला जाएगा भैया 7 बार, 7 किलोमीटर पर आवर। यही बोट डाउनस्ट्रीम जाती है 621 किलोमीटर कितने घंटे में 69 आवर्स में। तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड कितनी आएगी 621/69 कितना चला जाएगा मेरे भाई 9। डाउनस्ट्रीम की स्पीड 9 आ गई। स्थिर जल में नाव की चाल पूछे तो इसका कंसेप्ट है D+U/2, यानी कि 9 + 7 16/2 8 किलोमीटर पर आवर। नाव की शांत जल में क्या आ गई चाल। खटाक से बना के दिखाओ।